नमस्कार, मैं हूं सूबेदार कुमार यादव और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल द हाल न्यूज। आइए देखते हैं एक नज़र खबरों पर। जानवर से लदी ट्रक को पुलिस ने किया जब्त। झारखंड के पलामू से पुलिस कर रही थी पीछा, बिहार घुसते ही सुहेल थाना ने किया जब्त। झारखंड राज्य के पलामू पुलिस जानवर लदी एक ट्रक को पीछा कर रही थी। जैसे ही ट्रक बिहार घुसी कि सुहेल थाना अध्यक्ष विद्याशंकर और 29वीं वाहिनी के सेनानायक शिव नारायण कृष्णन ने मौके पर धर दबोचा। बड़ी ट्रक में 50 भैंस लदी थी। पुलिस ट्रक को जब्त कर आगे कार्रवाई कर रही है। ट्रक चालक गाड़ी छोड़ भागने में सफल रहा है।